हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको पापड़ रोस्ट करना सिखाऊंगी और चिप्स रोस्ट करना सिखाऊंगी, वो भी अवन में। तो लेट्स स्टार्ट। पहले हम स्टार्ट करते हैं ये माइक्रो मोड पे, ठीक है। फिर हम टाइमर सेट करेंगे, मैं 1 मिनट का, और ऑन करके बस जस्ट हमें क्या करना है, ये पापड़ यहाँ रखना है। क्लोज कर देंगे और स्टार्ट का बटन प्रेस कर देंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये रोस्ट हो रहे हैं पापड़। और गैस पता है, अवन में पापड़ बहुत अच्छे रोस्ट होते हैं। गैस पे तो कहीं से जल जाते हैं बहुत ज़्यादा, या फिर कहीं पे कच्चे रह जाते हैं, और अवन में इवनली रोस्ट होते हैं। अब ये हो गया है, हम इसे ओपन करते हैं। अब हम इसको ऐसे टर्न कर देते हैं और 1 मिनट के लिए और करते हैं। स्टार्ट। देखिए पापड़ सिक चुका है हमारा, बहुत अच्छे से सिका है, देख सकते हैं। मैं आपको चिप्स रोस्ट करना सिखाऊंगी। इसके लिए हम एक माइक्रोवेव अवन सेफ बोल लेते हैं, ठीक है। और इसमें हमको थोड़ा ऑयल डालना होगा, थोड़ा सा, लिटिल बिट। इसे मिक्स कर देना। चलो, और ओपन करके इसमें इसको माइक्रो मोड, एंड इसको रखते हैं हम वही 1 मिनट के लिए। स्टार्ट। जैसे कि आप देख सकते हैं कि वो थोड़ा थोड़ा अभी सिक रहा है। अगर आपको कुछ लगे कि इसमें कुछ जल रहा है, कुछ कर रहा है, तो आप स्टॉप करके इसे थोड़ा टर्न भी कर सकते हैं। हमें थोड़ा स्टॉप करके बीच में चेक भी कर सकते हैं कि सही से हो रहा है। सही हो रहा है। अभी हम 30 सेकेंड का और लगाएंगे एक बार। देखिए, ये हमारे चिप्स तैयार हैं। तो गाइस, ये देखिए हमारे पापड़ और चिप्स तैयार हैं, देख सकते हैं आप। देखिए, इजी है ना, और देखिए जलता भी नहीं है, एकदम परफेक्ट। बाय।
like, share and subscribe my channel.